क्या कभी आपने अमरूद भुना है? नहीं भुना है तो आज भून लीजिए। मैं एक अमरूद को अच्छे से भून लूंगी। अच्छे से भुन चुका है, गैस हम बंद कर देंगे। इसको हम छील लेंगे। पहले आगे पीछे के साइड को हम हटा देंगे। इसके छिलके को भी हटा देते हैं। छीलने के बाद अब इसको हम काट लेंगे। डालेंगे काली मिर्च पाउडर, थोड़ा सा नमक। यह अमरूद खाने से खांसी जुकाम गले में बहुत ज़्यादा राहत मिलती है।